हेलो दोस्तों, अगर आप भी 2024 एसएससी सीजीएल के मीन्स की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी के साथ साथ टाइपिंग स्पीड पर भी ध्यान देना होगा। और अगर आप टाइपिंग स्टार्ट नहीं किए हैं तो अब कर देनी चाहिए। मीन्स के एग्ज़ाम में केवल 60 दिन ही है। टाइपिंग के लिए सबसे बेस्ट ऐप सोनी ऐप है। दोस्तों, सोनी ऐप को ओपन करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, जहाँ पे आपको हर एग्ज़ाम के लिए टाइपिंग टेस्ट देखने को मिलता है। दोस्तों, आपको इंग्लिश टाइपिंग में लर्न टाइपिंग पे क्लिक करना है। टाइपिंग क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको 1 से 18 तक लर्न की के लिए ऑप्शन मिलेगा। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, आपको हर पेज पे अलग अलग की प्रैक्टिस करने के लिए 1 से 18 तक आपको पेज दिया गया है। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, अलग अलग की के लिए आपको प्रैक्टिस करने के लिए बहुत सारे दिए गए हैं और ये बेस्ट ऐप होगा आपके लिए। तो आप भी अगर टाइपिंग स्टार्ट नहीं किए हैं दोस्तों, तो आज से ही टाइपिंग स्टार्ट कर दे। टाइपिंग स्पीड को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा समय लगता है दोस्तों, इसलिए अगर टाइपिंग पे ध्यान नहीं दे रहे हैं तो आज से ही टाइपिंग पे ध्यान देना स्टार्ट कर दीजिए। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।